जवानी में डर लगता है तो जवानी खत्म है। अब सिकंदर को कौन मेघालय ले जाएगा यार, जिसने हजारों लोगों की गर्दनें उतार डाली हो। कभी कसाई की दुकान पे जाके खड़े हो ऐसे, तुमको एक बात पता चलेगा, जो कमजोर है बस वही काटा जाएगा। शेर को काट के दिखाओ, पहली आग तो बांध नहीं पाओगे। ये मेरे साथ बदतमीजी कर रही है, कैसे? तुमने डर ही नहीं पैदा किया, तुम्हारे पास कोई शक्ति नहीं, तुम दिन भर डीओ लगाए टहल लो, तुम खुद ही बेसन का उपटन लगाए टहल रहे हो दिन भर। तो उसको लग रहा है मरा हुआ, ये तो गुलाम